The same topic, nationalism in India, and till that in this chapter I have covered with you two movements, non-cooperation and civil disobedience movement. And I have discussed with you different groups participated in civil disobedience movement. Now, next topic is why civil disobedience movement was not successful. Why this movement failed? Why this was called back? Or why the movement was not able to unite the people among all the different sections and different states? So limitation ka matlab kya hai? Kis movement ki kuch weaknesses, kuch problems kya tha? That we will discuss. First of all, higher caste ignored Dalit people. ठीक है? Means Dalit participation was very less in this movement. इसमें सबसे पहले हमने बताना है that in our society, due to caste system, the difference between higher and lower caste was at that time also, and many people from lower caste, they felt themselves ignored by the Congress party and as well as in this movement also. Clear? Because the Congress party, basically it was considered as Congress party that favored Hindus. So at that time, many Dalit people, they felt ignored. Clear? But Mahatma Gandhi, he considered Dalit people as Harijans. उन्होंने उनको Harijans कहा, children of God. Means Mahatma Gandhi जी ने untouchables, जिनको untouchables कहा जाता था, उनकी condition को improve करने के लिए, he started different kind of programs. Like he dined with them, वो उनके साथ खाना खाते थे, उनके areas में जाकर, he also participated in cleanliness campaign. ठीक है, उनके साथ मिलकर उनके आसपास के एरियाज में क्लीनिनेस कैंपेन में पार्टिसिपेट करते थे. बट समहाउ द पीपल फ्रॉम दिस कास्ट दे फेल्ट देमसेल्फ इग्नोर. सो वी कैन से दैट दलित पार्टिसिपेशन वाज नॉट एट लार्ज स्केल इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. क्लियर? आफ्टर दैट सेकेंड इज पूना पैक्ट. पूना पैक्ट वॉज साइंड इन 1932. Pact means agreement, and it was signed in Pune. Between whom? This agreement was signed between Mahatma Gandhi and Dr. B. R. Ambedkar. Now we will discuss in detail why this pact was signed and what was the result. As you remember, when Mahatma Gandhi agreed to attend the second round table conference at London, when he called civil disobedience movement after signing Gandhi Irwin pact, okay, then he went to London. There Dr. B.R. Ambedkar was also there, yani ki he also attended second round table conference. But at that time clashes among Mahatma Gandhi and Dr. B.R. Ambedkar increased. Why clashes kyun hue? On the question of separate electorate, the demand of Dalits and Dr. B. R. Ambedkar was of separate electorate. Means Dr. B. R. Ambedkar jo the, unhone Dalit community ke liye alag se electorate ki demand ki Britishers. Separate electorate ka matlab kya hota hai? Alag se constituency area. Aisa area only Dalit will vote for Dalits. So in this case, Mahatma Gandhi, he was not agreed on this decision. Yes, Hardik, you have to join Raminder ma'am. Bache, okay. Yes, on this topic, Mahatma Gandhi and Dr. B. R. Ambedkar, they clashed. Why? Why they clashed? Because at that time, Mahatma Gandhi, he thought, due to this, different communities will also demand, like Muslim will also demand separate electorate, then other communities will also demand separate electorate. एंड महात्मा गांधी जी को ये लगा कि इस तरह से क्या होगा, हिज कंट्री विल बी डिवाइडेड, उनकी जो कंट्री है वो अलग अलग इलेक्ट्रोड रेट्स में डिवाइड हो जाए. सो दैट्स वाई महात्मा गांधी ही केम बैक विदाउट एनी डिसीजन. एंड जब वो वापस आए, ही फास्टिंग टिल डेथ, यानी कि आमरण अनशन करना
इस क्वेश्चन के ऊपर काफी देर उनके बीच में क्लैशेस रहे। उसके बाद यानी कि ये वो टाइम था जिस टाइम पर मैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को उन्होंने आकर फिर से लॉन्च किया, बट दिस टाइम पीपल दे वर नॉट इंटरेस्टेड इन पार्टिसिपेटिंग इन मूवमेंट्स। ठीक है, देन महात्मा गांधी जी ने क्या किया, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर के साथ मिलकर पूना में एक एग्रीमेंट साइन किया 1932 में, जिसको कहते हैं पूना पैक्ट। इन दिस एग्रीमेंट ही डिसाइडेड टू गिव रिजर्व सीट्स फॉर दलित्स इन द इलेक्शन और प्रोविंशियल इलेक्शंस, यानी कि रिजर्व सीट्स देने के लिए वो एग्रीमेंट। व्हाट हम ये कह सकते हैं कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में काफी देर तक इनके बीच में क्लैशेस जो हैं वो कंटिन्यू रहे। क्लियर। इसके बाद नेक्स्ट थर्ड है मुस्लिम पार्टिसिपेशन, ल्यूकवॉर्म का मतलब होता है कि वेरी लेस पार्टिसिपेशन, एंड डिस्ट्रस्ट, डिस्ट्रस्ट का मतलब क्या होता है, फेथ, फेथ ना होना, जब ट्रस्ट नहीं होता। किसके बीच में ट्रस्ट नहीं था, हिंदू और मुस्लिम्स, एंड दैट्स व्हाई मुस्लिम पार्टिसिपेशन वाज लेस इन द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। जब हम बात करते हैं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की, तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में बेटा, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में खिलाफत इशू को जब ज्वाइन किया गया था, देन द मोटिव ऑफ महात्मा गांधी वॉज टू स्टार्ट अ मूवमेंट ऑन नेशनल लेवल, एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट चाहते थे जिसमें हर कम्युनिटी के लोग मिलकर पार्टिसिपेट करें। लेकिन इस मूवमेंट यानी कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में मुस्लिम लीग एक अलग से पॉलिटिकल पार्टी बन चुकी थी, एंड दे आल्सो स्टार्टेड डिमांडिंग सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम्स। दे वर डिमांडिंग सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम्स, वो मुस्लिम्स के लिए अलग से, ठीक है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी चाहते थे। एंड दैट्स वाई एट दैट टाइम मैनी हिंदू पीपल एंड मुस्लिम लीडर्स दे वर नॉट इंटरेस्टेड टू फॉट यूनाइटेड। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के टाइम पीरियड में हिंदू और मुस्लिम्स, कांग्रेस पार्टी और मुस्लिम पार्टी के बीच में डिस्ट्रस्ट या एक जिसे हम कहते हैं कि एक यूनिटी नहीं थी, जिसके कारण हम ये कह सकते हैं कि मुस्लिम पार्टिसिपेशन कम होने के कारण ये मूवमेंट लार्ज स्केल पे स्प्रेड नहीं हो पाए। देन नेक्स्ट इज सनातनी एंड हिंदू महासभा डोमिनेंस ऑन कांग्रेस पार्टी, मोस्टली सनातन, सनातन धर्म, हिंदू महासभा, एंड डोमिनेंस का मतलब है कि मोस्टली मुस्लिम और दलित ये सोचते थे कि जो कांग्रेस पार्टी है उसमें हिंदू और सनातनी जो कंजर्वेटिव हिंदूज हैं उनका डोमिनेंस ज़्यादा है, और इसीलिए इन लीडर्स को ये लगता था कि अगर कल को अगर इनको फ्रीडम मिल भी जाती है तो मे बी मुस्लिम्स और जो दलित्स हैं उनके साथ एक्सप्लॉयटेशन होगा। सो दैट्स वाई दे डिमांडेड सेपरेट इलेक्टोरेट एरिया, सेपरेट इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज। क्लियर। देन नेक्स्ट इज स्ट्रगल वॉज नॉट यूनाइटेड, ये भी एक रीजन था। हर सेक्शन, चाहे वो पीजेंट्स थे चाहे इंडस्ट्रियल वर्कर्स थे, उनकी अपनी अपनी डिमांड्स थी, और इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि जो स्ट्रगल था वो एक नेशनल लेवल के ऊपर लोग यूनाइटेड नहीं हो पाए। हर एक जो ग्रुप था उसकी अपनी अपनी डिमांड थी, वो उनकी जो डिमांड थी वो लोकल डिमांड थी, डिमांड जो है वो नेशनल लेवल तक स्प्रेड नहीं हो पाई और नेशनल लेवल तक लोग जो है वो इकट्ठा नहीं हो पाए, जिसके कारण हम ये कह सकते हैं कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है वो लार्ज स्केल पे स्प्रेड ना होने के कारण जब सेकेंड टाइम महात्मा गांधी जी ने इसको फिर से लॉन्च किया, देन पीपल वर नॉट इंटरेस्टेड टू पार्टिसिपेट इन द मूवमेंट्स। एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली महात्मा गांधी जी जो थे 1934 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को फिर से वापस ले। तो दीज वर द लिमिटेशन ऑफ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट्स। क्लियर। इसके बाद लास्ट हमारा टॉपिक, फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म। हाउ फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म इमर्ज इन द माइंड्स ऑफ इंडियन पीपल, ठीक है, और हाउ इट ब्रॉट सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग हमने इसमें यह बताना कि कौन कौन से फैक्टर्स है जिनके कारण इंडियंस जो थे उनमें एक पैट्रियोटिज्म की फीलिंग आई, कलेक्टिव बिलोंगिंग, उनको ये लगा कि वो एक दूसरे से बिलोंग करते हैं, पैट्रियोटिज्म। कौन कौन से सिंबल्स, कौन कौन से फैक्टर्स जो थे जिनके कारण
इंडियंस के मन में नेशनलिज्म की फीलिंग आई एंड दे फॉट टुगेदर एंड दे डेलिबरेटली कॉन्ट्रीब्यूटेड टू गेट इंडिपेंडेंस फॉर द कंट्री. क्लियर? अब इसमें हमने लास्ट जो टॉपिक है इस चैप्टर का, उसमें हमने बताना है कि कौन कौन से फैक्टर्स जो थे जिनके कारण इंडियंस के मन में पैट्रियोटिज्म की फीलिंग आई और कैसे इंडियंस जो थे वो पार्टिसिपेट करते थे. उन्होंने अपनी फैमिली, अपने रिलेशंस को छोड़कर अपनी कंट्री की इंडिपेंडेंस को प्रेफरेंस दी. इसमें हम बहुत से नेम, जैसे रेवोल्यूशनरीज की बात करें या लीडर्स की बात करें, लाला लाजपत राय, शहीद भगत सिंह, उधम सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आज़ाद, सिर्फ पंजाब में नहीं बल्कि ऑल ओवर इंडिया मैनी लीडर्स दे फॉट ब्रेवली एंड दे सेक्रीफाइस देयर लाइफ. उन्होंने अपनी लाइफ का सेक्रीफाइस दिया, क्योंकि जब पेट्रियोटिज्म की फीलिंग आपके मन में आती है तो उस टाइम पीरियड में आप अपनी अपने बारे में नहीं, अपनी फैमिली के बारे में नहीं, आप अपनी कंट्री के बारे में सोचते. तो कौन कौन से फैक्टर्स ऐसे थे जिन्होंने यूनाइटेड यानी कि कलेक्टिव बिलोंगिंग जो है लोगों को इकट्ठा करने में हेल्प जो है वो प्रोवाइड. सबसे पहले नंबर वन, यूनाइटेड स्ट्रगल. यूनाइटेड स्ट्रगल, इसमें बच्चे हमने बताना है दैट वी वर अंडर द कंट्रोल ऑफ ब्रिटिशर्स फॉर कंटिन्यू मोर देन 250 और 300 ईयर्स. 1600 से ईस्ट इंडिया कंपनी हमारी कंट्री में आई एंड आफ्टर दैट ऑल पीपल वर यू कैन से एक्सप्लॉयटेड और डिफरेंट सेक्शन, डिफरेंट रिलीजियस कम्युनिटीज, दे वर एक्सप्लॉयटेड बाय द ईस्ट इंडिया कंपनी. क्लियर? एंड आफ्टर दैट मैनी पीपल दे फॉट टूगेदर, दे सेक्रीफाइस देयर लाइफ. हर ग्रुप, हर सेक्शन ने अपनी अपनी तरफ से ब्रिटिश या ईस्ट इंडिया कंपनी को अपोज किया. ठीक है? एंड सेंस ऑफ बीइंग ऑप्रेस. जब सभी लोग एक ही तरह के एक्सप्लॉयटेशन को फील करते हैं, एक ही तरह के एक्सप्लॉयटेशन को फील करने से वो आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड फील करते हैं, और जब कनेक्टेड फील करते हैं तो जो भी उनकी जो कम्युनिटीज हैं उनको बचाने के लिए वो स्ट्रगल, वॉर्स लड़ी गई. और इन वॉर्स में बहुत से इंडियंस, फॉर एग्जाम्पल रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे, नाना साहब, ठीक है, शिवाजी, तो ये बहुत से इंपॉर्टेंट ऐसे लीडर्स हैं जिन लीडर्स की स्टोरीज को पढ़कर हमारी कंट्री के यूथ के माइंड में स्ट्रगल या एक्सप्लॉयटेशन को जो है वो खत्म करने की फीलिंग जो है वो आई. एंड दैट्स व्हाई मैनी पीपल दे कंपोज डिफरेंट काइंड ऑफ सॉन्ग्स, स्टोरीज वर रिटन, पोइम्स वर रिटन, नॉवल्स, प्लेज वर रिटन. And on the basis of these stories, these books, many people, they read these stories and the feeling of nationalism came into the mind of common people. तो ये एक तरह से first factor बना कि हमारी country की history, जब हम अपनी country की history पढ़ते हैं, जब अपनी country की पुरानी जो है वो stories पढ़ते हैं, leaders की पुरानी stories पढ़ते हैं, उनके experiences को, उनके struggle को पढ़ते हैं, तो उनको पढ़ के हमें पता लगता है कि उन्होंने अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस किया ताकि आने वाली जनरेशन जो है वो इंडिपेंडेंट रहें और सेफ. तो ये धीरे धीरे फैक्टर्स जो थे, यूनाइटेड स्ट्रगल एंड कल्चर, इंपॉर्टेंस ऑफ कल्चर, यानी कि हमारे वेस्टर्न यूथ जो उस टाइम पर हमें वेस्टर्न गुड्स को देखकर, वेस्टर्न कल्चर को देखकर बहुत ज्यादा फैसिनेटेड हो रहे थे, उनको अपने इंडियन कल्चर की पहचान हुई और धीरे धीरे उन्होंने अपने इंडियन कल्चर को रिस्पेक्ट करना शुरू किया, इंडियन कल्चर को प्रोटेक्ट करना शुरू किया. क्लियर? तो इसमें हमने बताना है यूनाइटेड स्ट्रगल एंड कल्चर, कल्चरल प्रोसेस. कल्चरल प्रोसेस का मतलब होता है अपने कल्चर को प्रिजर्व करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे वेस्टर्न, जो हमारे यूथ ने ली, जो वेस्टर्न कल्चर की तरफ फैसिनेटेड हो रहे थे, अब धीरे धीरे वो इंडियन कल्चर की तरफ वापस जा रहे थे. ठीक है? देन इसके बाद फिर हम उन्हीं लोगों के बारे में बताएंगे देन किस तरह से उन्होंने आगे अपने कल्चर को प्रोटेक्ट किया, प्रिजर्व किया. इमेजेस ऑफ भारत माता, इसमें हमने ये बताना है, जैसे आपने यूरोप के चैप्टर में पढ़ा था एलिगरीज, जर्मनिया, फ्रांस, ठीक है, इसी तरह मैरियन, इसी तरह से हमारे इंडिया की इमेज भारत माता, जिसको हम अपनी कंट्री को एक मदर फॉर्म में यानी कि एक विमेन फिगर की फॉर्म में देखते हैं. उस टाइम पीरियड में ये मदर फिगर जो था इसको जंजीरों से जकड़ा हुआ दिखाने का मतलब है कि हमारी जो भारत माता है वो गुलाम है. तो ऐसी इमेजेस उस टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई, तो लोग अपनी भारत माता को कॉलोनियल रूल से छुड़ाने के लिए कॉन्ट्रीब्यूट करते थे,
वो पिक्चर को देखकर उनके मन में एक फीलिंग आती थी कि हम अपनी कंट्री को आजाद करवाएं, हमारी कंट्री गुलाम है और इसको आजाद करवाने की फीलिंग, ठीक है। और इसके लिए इमेजेस ऑफ भारत माता में सबसे पहले इमेज जो बनाई गई दैट वाज पेंटेड बाय बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ही पेंटेड द फर्स्ट इमेज ऑफ भारत माता। इवन 1870 में इन्होंने एक नॉवल लिखा था, ठीक है, उस नॉवल का नाम क्या था, आनंद मठ। और उस आनंद मठ में वंदे मातरम सॉन्ग, उस सॉन्ग का लोगों के ऊपर बहुत इम्पैक्ट पड़ा। बाद में इसी को ही हमारा नेशनल सॉन्ग कंसिडर किया गया 1870, आनंद मठ, नॉवल का नाम है आनंद मठ। एंड इसमें एक जो सॉन्ग है वंदे मातरम, आज भी अगर हम वंदे मातरम सुनते हैं तो पेट्रियोटिक फीलिंग जो है हमारे मन में आती, ए मेरे वतन के लोगों जरा आंख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी, ऐसे सॉन्ग्स सुनकर आपको उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बारे में जिन्होंने सेक्रीफाइस किया उनके बारे में पता लगता है। वंदे मातरम हो या कोई भी ऐसा पेट्रियोटिक सॉन्ग, तो ऐसे सॉन्ग्स उस टाइम पीरियड में कंपोज किए गए ताकि सॉन्ग्स को सुनकर लोगों के मन में नेशनलिज्म की फीलिंग आए। इसके बाद एक और पेंटर थे जिनका नाम था अवनिंद्रनाथ, बेटा रविंद्रनाथ नहीं, अवनिंद्रनाथ टैगोर। ही आल्सो पेंटेड डिफरेंट इमेज ऑफ भारत माता, उन्होंने एक और भारत माता की इमेज बनाई अवनिंद्रनाथ टैगोर। इसमें उन्होंने भारत माता को बहुत काम और एस्थेटिक एक पीसफुल वे में प्रेजेंट किया कि हमारी कंट्री बहुत पीसफुल है, ठीक है, ताकि दूर दूर से लोग यहाँ पे आए और स्पिरिचुअल नॉलेज लेने के लिए यहाँ पर आए। तो ये एक तरह से हमारी कंट्री की स्पिरिचुअल इमेज जो है एक विमेन फॉर्म में बनाई गई, क्लियर। तो ये इससे भी हमारी कंट्री में हमारे लोगों के मन में भारत माता के डिफरेंट इमेजेस बनाने से भी लोगों के मन में अपनी कंट्री को लिबरेट करवाने की फीलिंग आई। देन नेक्स्ट इज रिवाइवल ऑफ फोक टेल्स। फोक टेल्स रिवाइवल, रिवाइवल का मतलब होता है रिवाइव करना, पुरानी कहानियों को इकट्ठा करना। फोक, आज के टाइम में आप फोक म्यूजिक, फोक सॉन्ग सुनते हो, है ना, फोक डांस होते हैं, गिद्दा भांगड़ा पंजाब का है, महाराष्ट्र, अलग अलग स्टेट्स के अलग अलग फोक म्यूजिक फोक डांसेस होते हैं। ऐसे ही हर स्टेट की अपनी अपनी कहानियां होती हैं, लीडर्स की कहानियां होती हैं, उस पर्टिकुलर जो कल्चर है उस पर्टिकुलर एरिया के कल्चर की कहानियां फोक टेल्स। तो हर इंडिया के हर पार्ट की अलग अलग कहानियां, उनकी इम्पोर्टेंस, उनके एरियाज की इम्पोर्टेंस से रिलेटेड स्टोरीज डिवेलप की गई, स्टोरीज को इकट्ठा किया गया। ऐसी स्टोरीज जो पहले सिर्फ सुनाई जाती थी उनको रिटर्न फॉर्म में, बुक्स की फॉर्म में प्रिंट किया गया, ट्रांसलेट किया गया अलग अलग लैंग्वेजेस में, ताकि एक एरिया के लोग दूसरे एरिया के लोगों की कहानियों को समझ सकें। इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन जाता है बंगाल से रविंद्रनाथ, यहाँ पे अब मैंने बोला है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर उन्होंने बहुत सी फोक टेल्स कहानियाँ जो थी स्टडी मटीरियल इकट्ठा किया और अपने इंडियन कल्चर को प्रमोट किया, जिससे इंडियंस को अपनी इंडिया के अलग अलग एरियाज के बारे में, स्टोरीज के बारे में, फोक म्यूजिक फोक टेल्स के बारे में पता लगा। और अगर हम अपनी रूट्स को जानते हैं, अपनी कंट्री की हिस्ट्री को जानेंगे, तभी हमें प्राउड होगा कि हमारी हमारा जो कल्चर है वो कितना रिच है, क्लियर। और इस तरह से काफी हद तक लोगों के मन में फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म आई। देन आइकन्स एंड सिंबल्स, आइकन्स एंड सिंबल्स। आज के टाइम पीरियड में जब भी आप क्रिकेट मैच देखते हो, कोई भी मैच देखते हो, तो आप देखते हो कि जब भी मैच के बाद, जब सपोज इंडिया जीता है तो उसका फ्लैग कैसे उसको फर्ल किया जाता है, तो उस फ्लैग को देखकर आपको फीलिंग होती है कि हाँ जी हमारी कंट्री की पोजीशन जो है वो कितनी स्ट्रांग। ऐसे ही उस टाइम पीरियड में फ्लैग एक आइकॉनिक सिंबल माना गया यूनिटी का। ब्रिटिश टाइम पीरियड में हमारी कंट्री का कोई ऐसा लीगल फ्लैग नहीं था, तो अलग अलग ग्रुप जो थे वो अपने फ्लैग्स, अलग अलग फ्लैग्स बनाते थे, कलर भी अलग अलग थे। स्वदेशी मूवमेंट, जिस टाइम पीरियड में हमारी कंट्री में स्वदेशी मूवमेंट थी, स्वदेशी गुड्स को यूज करने के लिए प्रमोशन की जा रही थी, तो उस टाइम पीरियड में बंगाल में एक ट्राई कलर बहुत फेमस हुआ था, लेकिन वो कलर हमारे नेशनल फ्लैग की तरह नहीं थी। इसके कलर क्या थे, रेड ग्रीन एंड येलो, ये याद रखो सबसे पहले, रेड ग्रीन
येलो। स्वदेशी मूवमेंट, बंगाल में ये कलर बहुत फेमस हुए थे उस टाइम पीरियड में, रेड ग्रीन और येलो। उस टाइम पीरियड में जो फ्लैग वो लोग यूज करते थे उसमें ये तीन कलर हाईलाइट किए गए। और इसका फीचर क्या था, एट लोटस क्या रिप्रेजेंट करते हैं, एट प्रोविंस, प्रोविंस का मतलब एरियाज कंट्रोल्ड बाय ब्रिटिशर्स। एट दैट टाइम ब्रिटिशर्स दे कंट्रोल्ड एट प्रोविंसेस, तो उनको एट लोटस की फॉर्म में दिखाया गया उस फ्लैग के ऊपर। और उस फ्लैग पे क्या प्रिंट किया था, मून। हिंदू भी और मुस्लिम भी, दोनों ही मून की जो है पूजा करते हैं, तो मून भी हिंदू मुस्लिम यूनिटी उसको रिप्रेजेंट करता है। तो स्टार्टिंग में ये फ्लैग बहुत फेमस हुआ था स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पीरियड में। इसके बाद महात्मा गांधी जी ने एक और फ्लैग डिजाइन किया 1921। महात्मा गांधी जी ही डिजाइन डिफरेंट फ्लैग जिसको स्वदेशी फ्लैग कहा गया, इनको भी स्वराज या स्वदेशी, स्वराज फ्लैग कह लो, स्वराज फ्लैग डिजाइन किया। इसके कलर डिफरेंट थे, रेड ग्रीन एंड व्हाइट, रेड ग्रीन, ये भी याद रखना आपने कलर्स, स्वराज फ्लैग रेड ग्रीन एंड व्हाइट। इसमें फर्क क्या था, इसमें स्ट्रिप के बीच में चरखा, गांधी जी का जिसे हम कहते हैं स्पिनिंग व्हील, उसको प्रिंट किया गया, स्पिनिंग व्हील। महात्मा गांधी जी चरखा जो था उनके लिए सेल्फ हेल्प को रिप्रेजेंट करता था। सेल्फ हेल्प का मतलब है चरखा मीन्स अपनी खादी, अपना कपड़ा खुद बनाना, बिकॉज एट दैट टाइम इंडियंस दे अपोज फॉरेन क्लोथ। सो स्पिनिंग व्हील को प्रिंट करने का मतलब है लोगों को इस चीज के लिए कन्विंस करना कि वो अपनी हेल्प खुद करें बाय प्रिपेयरिंग देयर ओन, बाय मैन्युफैक्चरिंग ओन क्लोथ, डोंट डिपेंड अपॉन फॉरनर्स फॉर फॉरेन क्लोथ, सेल्फ हेल्प। ठीक है, तो ये सेंटर में स्ट्रिप जो है प्रॉपर चरखे की फोटो। ठीक है, लेकिन बाद में जो हमारा नेशनल फ्लैग बना उसके कलर्स रिप्लेस किए गए और सेंटर में अशोका चक्र उसको रिप्रेजेंट किया गया। तो इस तरह से हमारी कंट्री में अलग अलग सिंबल्स, अलग अलग आइकन्स, स्टोरीज। ठीक है, और नेक्स्ट टॉपिक जो है पॉइंट, दैट इज री इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री, फिफ्थ पॉइंट, री इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री। रीइंटरप्रिटेशन का मतलब क्या है कि हमारी कंट्री की हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस को रीइंटरप्रेट किया गया, लोगों को, इंडिया के यूथ को बताया गया कि हमारा कल्चर कितना रिच है, लोगों को आर्यभट्टा के बारे में बताया गया, आर्यभट्टा हु गेव जीरो टू द वर्ल्ड। ठीक है, लोगों को चरक संहिता, चरक जिन्होंने ह्यूमन बॉडी के बारे में रिसर्च किया था, स्केलेटन्स के बारे में रिसर्च किया था, उनके बारे में पता लगा। योगा, योग गुरु, योग आज के टाइम पर में इंटरनेशनल योगा डे कितना फेमस है, तो योगा का ओरिजिन जो है वो इंडिया से ही है, योग के बारे में लोगों को पता लगा। देन फेमस एस्ट्रोनोमर, हमारी कंट्री के एस्ट्रोनोमर, ठीक है, या उस टाइम पीरियड में जो भी मैथमेटिशियन, रामानुज, बहुत से ऐसे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज के बारे में उनकी हिस्टोरिकल स्टोरीज को द्वारा से लिखा गया, ट्रांसलेट किया गया। और पुराने जितने भी हमारे जो गुरुज थे या हमारा जो रिलीजन था, उन वैल्यूज को द्वारा से ट्रांसलेट किया गया इनटू डिफरेंट लैंग्वेजेस, सो दैट पीपल इन आवर कंट्री और यूथ ऑफ आवर कंट्री कुड अंडरस्टैंड द वैल्यू ऑफ इंडियन कल्चर, वैल्यू, इंडियन वैल्यूज, इंडियन जिसे हम कहते हैं ना हमारा कल्चर, हमारे संस्कार जो हैं, जो हमारे रिलीजन या जो भी हमारी कंट्री की मॉरल वैल्यूज, पंचतंत्र की कहानियां, स्टोरीज जो मॉरल वैल्यूज देती हैं, ऐसी बहुत सी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज, उनकी लाइफ हिस्ट्री, उनको बताया गया, उनको ट्रांसलेट किया गया इनटू डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस, इवन इन इंग्लिश आल्सो, ताकि सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि वर्ल्ड में भी लोग हमारी कंट्री के बारे में जाने, ब्रेवरी स्टोरीज ऑफ डिफरेंट
किंग्स एंड बैटल्स उनके बारे में, और इस तरह से हमारी कंट्री की हिस्ट्री जो है उसको नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर स्प्रेड किया गया, सो दैट फीलिंग ऑफ हमें अपनी कंट्री में प्राउड हो। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं हमारा जो लास्ट टॉपिक है सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग। कैसे लोगों में कलेक्टिव बिलोंगिंग की फीलिंग आती है? जब लोग आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड फील करते हैं, उनको अपने कल्चर अपने ट्रेडिशंस के ऊपर प्राउड फील होता है। क्लियर? सो दैट वॉज ऑल अबाउट दिस चैप्टर। आफ्टर दिस आई विल डिस्कस विद यू क्वेश्चन आंसर्स। यस, फर्स्ट क्वेश्चन इज Why growth of nationalism in the colonies is linked to the anti-colonial movement? तो ये क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ बच्चे आपके साथ कि नेशनलिज्म की जो फीलिंग है वो क्यों आती है जब लोग एक दूसरे से कनेक्टेड फील करते हैं। सेंस ऑफ anti-colonial, anti-colonial, colonial और anti-colonial में फर्क क्या होता है? Colonial का मतलब होता है when the country is under the control of Britishers. Anti-colonial की फीलिंग का मतलब क्या होता है? जब हम अपनी आप को फॉरेन कंट्रोल से अलग करना चाहते हैं और इसके लिए हम कंट्रीब्यूट करते हैं। तो ऐसा कब हुआ था हमारी कंट्री में? ड्यूरिंग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। ड्यूरिंग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर व्हेन इंडियंस फेस लॉट्स ऑफ डिफिकल्टीज देन फीलिंग केम इनटू देयर माइंड। लोगों के मन में ये फीलिंग आई दैट दिस इज अ फॉरेन रूल। ये फॉरेन रूल है और ये फॉरेन रूल कभी भी हमारा अपना नहीं हो सकता, और अगर हमें फॉरेन रूल से लिबरेशन चाहिए देन वी हैव टू गेट इंडिपेंडेंस। क्लियर? नेक्स्ट इज How the First World War helped the growth of national movement? Clear? तो इसमें हमने जस्ट बताना है कि First World War के time period में कौन कौन सी economic condition या political condition थी। Can you tell me any two points? अगर आपको याद है हमने discuss किया हुआ। Yes? How the First World War helped the growth of national movement? First World War में लोगों ने क्या क्या face किया? Economic destruction, political, social, epidemic problem, poverty, unemployment, that we have to tell. Raise your hand. How the First World War helped the growth of national movement? First World War में जो destruction India में हुई उसका फायदा क्या हुआ कि हमारी country में क्या हुई? National movement और feeling of nationalism हमारी country में, क्योंकि at that time we were under the control of foreigners and they were not giving any kind of facilities to the Indian people. Yes, raise your hand. Any two points? Yes. Raise your hand. You have to tell me the any two problems of First World War that people faced in our country. और जिससे उनको लगा कि ये foreign rule कभी भी उनका अपना नहीं हो सकता, so that's why they wanted it to replace. Yes, very good. Chayang, हाँ जी बच्चे. How the First World helped the growth of national movement? Yes, बच्चे, हाँ जी. Ma'am, forced recruitment started. Forced recruitment, very good. Because Indians were compelled to join the army. So at that time, this was a main kind of, you can say, hate in the mind of Indian people because they were not interested. Hum kisi ko bhi jabardasti soldier nahi bana sakte. Any other point? Ma'am, the First World War was financed by the war loans. So Britishers increased the taxes. Taxes, increased taxes. Because they want money. For defense expenditure. Very good, beta. Very good. Next is, why Indians oppose Rowlatt Act? Why Indians oppose Rowlatt Act? Indians ne Rowlatt Act ko oppose kyun kiya? Any other student? Why Indians oppose Rowlatt Act? Kya tha Rowlatt Act? Justice, Sir Justice Rowlatt ne inko banaya tha. Unke name ke upar inka naam pada tha. 1919, I have discussed. So why people they oppose this Rowlatt Act? Yes, Prabhgun, very good. Hanji. Yes, beta. Why people oppose Rowlatt Act? What was wrong in this Rowlatt Act? Yes, Prabhgun. Hanji. Why people oppose Rowlatt Act? What was wrong in Rowlatt Act? Why this was opposed? Yes, Hanji Chayang. Yes, beta. Ma'am, the Rowlatt Act allowed the detention of political leaders without any trial for 2 years. Yes, this act gave unlimited powers to police that they can arrest any political leader without a trial for 2 years. And they can arrest any satyagrahis or leaders. They got unlimited powers. So that's why this act was opposed by people, even Mahatma Gandhi. Very good, Chayang. Very good. Next is,
वाई गांधी जी डिसाइडेड टू विदड्रॉ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, एक इंसिडेंट बताना है आपने, व्हाट वाज द मेन इंसिडेंट ड्यू टू दैट महात्मा गांधी जी ही कॉल्ड ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. हाँ जी अर्शीन. मैम गांधी जी कॉल्ड ऑफ द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बिकॉज ऑफ द इंसिडेंट एट चौरी चौरा इन 1922 इन गोरखपुर. वेरी गुड. ड्यू टू चौरी चौरा इंसिडेंट when some mob or group of people, they burned police station and 22 policemen, British policemen were killed and the movement turned violent and Mahatma Gandhi ji, he became very angry because he believed in the theory of non-violence. So that's why he withdrew non-cooperation movement. Very good, Arshin. Next is, what is meant by Satyagraha? What is the meaning of Satyagraha? सत्याग्रह, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सत्याग्रह बच्चे? यस वेरी इजी. हर्षदीप वेरी गुड. हां जी मैम, सत्याग्रह मींस ट्रुथ. यस सत्याग्रह मींस, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सत्याग्रह, क्या मतलब है सत्याग्रह का मैम? ट्रुथ. सत्य ट्रुथ. देन आगे सत्याग्रह का मतलब क्या होता है, तो हमें मीनिंग क्लियर होना चाहिए ना. सत्याग्रह, द आइडिया ऑफ सत्याग्रह मीन पावर ऑफ ट्रुथ, है ना. हमने ये बताना है दैट सर्च फॉर ट्रुथ, पावर ऑफ ट्रुथ और सर्च फॉर ट्रुथ. हाँ जी छायांक. हाँ जी मैम, सत्याग्रह वाज मास एजिटेशन ऑन द बेसिस ऑफ ट्रुथ एंड ऑन द बेसिस ऑफ नॉन वायलेंस अगेंस्ट द एक्टिविटीज ऑफ ब्रिटिशर्स. सत्याग्रही, यस सत्याग्रही कुड विन द यू कैन से कॉन्फिडेंस विदाउट वायलेंस, ठीक है. नॉन वायलेंस के साथ सत्याग्रही जो है वो जो भी ऑपरेशन है, ऑपरेशन जो है जो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं उनको, उनको जीत सकते हैं सत्याग्रही. तो सत्याग्रही का मतलब क्या है? सत्याग्रह का मतलब होता है पावर ऑफ ट्रुथ, द बेस और इट इज बेस्ड ऑन द नॉन वायलेंस पॉलिसी. एंड महात्मा गांधी जी लॉन्च 3 सत्याग्रह, चंपारण, खेड़ा एंड अहमदाबाद, ठीक है. तो ये अल्टीमेटली उनका मोटिव क्या था? सो दैट इंडियंस कुड फाइट फॉर देयर राइट्स बट विद द हेल्प ऑफ नॉन वायलेंस. चंपारण, खेड़ा एंड गुजरात. चंपारण में इंडिगो कल्टिवेटर्स, खेड़ा में पीजेंट्स एंड अहमदाबाद में कॉटन मिल वर्कर्स अपनी प्रॉब्लम्स ब्रिटिशर्स के साथ शेयर करें एंड ऑन द बेसिस ऑफ नॉन वायलेंस उन्होंने उनको हेल्प किया कि वो अपने राइट्स को पहचाने और डिमांड करें. ये मोटिव था उनको. नेक्स्ट है जलियांवाला बाग इंसिडेंट. ये तो बहुत ईजी है. यू कैन राइट टेल मी द इम्पोर्टेंट डेट एंड द पर्सन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस. यस अर्शीन. हाँ जी मैम, जलियांवाला बाग इंसिडेंट टुक प्लेस ऑन 13 April इन द ईयर 1919 एंड द पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट वाज जनरल डायर. ये हमने पूरा इंसिडेंट शॉर्ट या लॉन्ग क्वेश्चन, तो यू कैन एक्सप्लेन दिस, ठीक है. देन साइमन कमीशन. साइमन कमीशन मेन आपने उसका ईयर, उसका मोटिव बताना है एंड व्हाई ही वाज नॉट वेलकम. ईयर बताना है. अपॉइंट हुआ था 1927 में. What came in India 1928, problem was all the members were of foreigners. Sir John Simon was the head. 7 main commission member the. The main motive was constitution, हमारी country के constitution के लिए वो यहाँ पे आए थे, rules and regulations के लिए. But member, जो कोई भी member इसमें Indian नहीं था, so that's why this was not welcome. They were greeted with black flag, Simon go back. And Lala Lajpat Rai and many other leaders, they opposed. And Simon Commission went back without any decision. Clear? Next is, difference between Bharat Mata and Germania. Any one difference? Difference between Bharat Mata and Germania. Simple hai bache ye to. Bharat Mata is the allegory of Indian nation and Germania is the allegory of Germany. Theek hai? हाँ जी. नेक्स्ट इज
different social groups participated in non-cooperation movement. Which were the different groups participated in non-cooperation movement? आपने अलग अलग ग्रुप्स बताने हैं. मेन मैंने आपको थ्री स्टेट्स के बारे में बताया है, अवध, गुडैम हिल्स एंड असम टी प्लांटेशन. आपने इन थ्री स्टेट्स के ग्रुप्स, उनकी पार्टिसिपेशन, लीडर्स के नेम, जैसे बाबा रामचंद्र सन्यासी, अलूरी सीताराम राजू, असम के प्लांटेशन वर्कर्स, इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट 1859, ठीक है, आपने वो इसमें डिटेल में बताना है, अलग अलग ग्रुप्स बताने. द नेक्स्ट इज सॉल्ट मार्च, दैट इज ऑल्सो वेरी सिंपल. Who will tell me about any two or three lines of salt march? How salt march was an effective symbol? You have to tell me the course of salt march. Who started? How it was started and what was the main motive of this salt march? Anji, raise your hand. Yes, Arshin, Anji, salt march. Anji, beta. Mahatma Gandhi found that that salt was a powerful symbol that could unite the nation. And on January 31, 1930, yes. Mahatma Gandhi sent a letter to Viceroy Irwin and he stated 11 demands, and some of these were of the general interest. Others were the specific demands that were of the different classes, from industrialists to peasants. And the main idea was to make the demands wide-ranging so that the Indian society could classify with them and could be together in a united campaign. Very good. So ultimately, the main weapon was salt. Why he decided? Because salt was important for both rich and poor. So that's why it was an effective symbol. Main motive was to abolish salt law so that each and every group could benefit for this, from this. Clear? नेक्स्ट इज विमेन पार्टिसिपेशन इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. तो आपने ये बताना, विमेन पार्टिसिपेशन वॉज वेरी लार्ज एज कम्पेयर टू नॉन कॉपरेशन. मैनी विमेन दे वेंट, दे केम आउट ऑफ देयर वॉल्स, दे मैन्युफैक्चर्ड सॉल्ट, दे वेंट टू जेल ऑल्सो. सो विमेन पार्टिसिपेशन इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वॉज ऑन लार्ज स्केल. बट अगर हम बात करें कांग्रेस पार्टी, तो कांग्रेस पार्टी वॉज नॉट इंटरेस्टेड टू गिव इम्पॉर्टेंट पोस्ट टू वुमेन, बिकॉज एट दैट टाइम मेल डोमिनेटिंग पार्टी जो थी वो वुमेन को कोई इंपॉर्टेंट पार्टी में हायर पोस्ट के ऊपर जो है वो